हाँ, क्या कहते बताओ। नहीं, रेता को थोड़ी सी कर दें क्या? रेता किस तरफ करवाऊं? इस तरफ कर दें अपन तो क्या, इस तरफ कर दें। भैया सुना, वही डाल के ये थोड़ी रेता ये भी कर लिया, थोड़ी चढ़ा दिया तो समेट के ना कर। मान लो नाश्ता करने में तो बताओ। सही में लागने